बार बार खांसी, गले में जलन या छाती में कफ जमा रहता है। हमदर्द की लौक सापिस्तन खैर शंबारी एक भरोसेमंद यूनानी दवा है जो सर्दी, जुकाम और खांसी में बहुत असरदार मानी जाती है। इसमें सापिस्टैन, अन्नैब और अमल्टस जैसे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं जो गले को राहत देते हैं और कफ को बाहर निकालते हैं। 10 ग्राम गुनगुने पानी में मिलाकर सुबह शाम लेने से खांसी और जुकाम में जल्दी आराम मिलता है। अगर आप भी सर्दी खांसी से परेशान हैं तो इस यूनानी दवा को आजमाइए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें और ऐसे ही यूनानी दवाओं की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।